शेर जब जवान होता है तब जंगल पे राज करता है, लेकिन जैसे जैसे वह बूढ़ा होता है उसका दबदबा जंगल में कम हो जाता है। शेर अकेला नहीं रहता, उसके साथ शेरनी रहती है जो कि शेर के लिए शिकार करती है और शेर उसकी और अपने इलाके की रक्षा करता है। वैसे तो शेर की आयु 25 साल होती है, लेकिन वह 12 साल के बाद बूढ़ा होने लगता है और यही समय सबसे खतरनाक होता है। दूसरे ताकतवर शेर उसके इलाके पे कब्जा करने के लिए उसे चुनौती देते हैं। कई बार इन लड़ाइयों में बूढ़े शेर की जान चली जाती है और अगर वह बच भी गया तो शेरनी उसे छोड़ के ताकतवर शेर के पास चली जाती है और शेर तड़प तड़प के मर जाता है।